कैसे हमारा बोया Vivo M1 आ चुका है, जो हमने कुछ दिन पहले फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था और आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला है। अच्छा। तो गाइस इसे अनबॉक्स करने पर सबसे पहले हमें इसके अंदर से एक पोटली मिलती है, जिसके अंदर माइक से रिलेटेड सारा सामान रखा हुआ है। और फिर जैसे हमने इसकी अनबॉक्सिंग की तो छोटी सी थैली मिलती है, जिसके अंदर सेल और पिन रखी हुई है। और उसके बाद निकलता है अंदर से हमारा प्यारा माइक। और इसे किस प्रकार सेट किया जाता है ये देखते हैं। तो सबसे पहले इसके अंदर हमें एक चीज मिल जाता है, उसके बाद हमें यहाँ पे ये माइक मिल जाता है, जिसके ऊपर हमें एक टोपी लगानी होती है जो इस थैली के अंदर है। हमने इसे बाहर निकाल दिया और इसे माइक के ऊपर लगा के देखते हैं। तो इसे माइक के ऊपर कुछ इस प्रकार से लगाया जाता है और उसके बाद हमें मिलती है शर्ट में लगाने के लिए पिन, उसे इस प्रकार फिट किया जाता है। और इसके बाद हमारा माइक पूरी तरह से वॉइस ओवर के लिए रेडी हो चुका है। ये सेल मिलता है, जिसे वॉइस ओवर करते समय यूज नहीं करना है।